की खा जा मेरी कसम यार। ब्लॉग वीडियो यूट्यूब पर लोग ऐसे करते हैं क्या? हाँ ये सब चलाएंगे। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो First of all, Happy New Year to you guys. So this year we decided to celebrate New Year at home with family, obviously, and some peace, good vibes. So let me show you guys how our first day went. वेल अभी हम आ गए हैं छत पे और हमारा प्लान बहुत ही सिंपल है। हम तंदूर सेट करने वाले हैं और सब बॉनफायर, और तंदूर पे हम लोग करने वाले हैं वो पाइनएप्पल रोस्ट। हमारा बॉनफायर रेडी हो रहा है। हो तो गई खड़ी है, देख है ना, खड़ी मतलब। हमारा रेडी हो गया बॉनफायर। रात वाली आंटी आएगी, आने वाली होगी। वी हैव मिनी तंदूर आल्सो। यार ये कितना क्यूट सा ना। तो हमारे वाला देखा था जो हमारे पास था, याद कर रही, यूपी ब्लॉक में जब न्यू ईयर और ऐसा सेम था, डिट्टो पता, पर बड़ा था। बड़ा क्यूट सा है ये तो। पर ये डाल दो ना उसमें भी थोड़ी बहुत। नहीं, उसमें कोयले की जरूरत नहीं है। इसमें कोयले की जरूरत नहीं है, ये कपूर से हो जाएगा। बस इसमें डाल दे। और डालू ये नहीं, कितने डाली है? इससे हो जाएगा लग रहा है। हाँ हो जाएगी, हो जाएगी। ये रहा हमारा तंदूर। आफ्टर सो मच मेहनत वी हैव गॉट दिस। अब इस पे हम क्या सेकेंगे? हम इसमें सेकेंगे पहले पाइनएप्पल। मिर्च मुर्च लगा के बढ़िया। अच्छा, तो वो खट्टा मीठा सा टेस्ट आएगा ना। हाँ। ओके। ये हमारे पाइनएप्पल में मिर्ची कुछ ज़्यादा ही नहीं है। ओ शायद है, एक्सपेरिमेंट है, देखते हैं। ओके, आवाज़ कितनी सेक्सी आ रही है। ये पीस ना छोटे छोटे कटवाए हैं तुम्हें, हाँ बड़े तो बड़े नहीं, सही है। छोटे छोटे वाले वो सही रहते हैं। गोल वाले वो ये मिर्च लगा है। ऐसे ही आए हैं। तो तमीज़ से रखना कि नीचे ना जाए। हाँ ऐसे रख लिटा के। लेट्स होप फॉर द कैसे बेस्ट। क्या होना चाहिए, कैसे नहीं होना चाहिए। इसकी सीट थोड़ी वैसे इसमें क्या क्या डाला बता दे, अगर अच्छे लगे तो। गरम नहीं है ये, इसमें इसका बढ़िएगा। बताइए क्या क्या डाला है। अपना लाल मिर्च डाली है, गरम मसाला डाला है, हाँ और नमक डाला है, नींबू डाला है, शहद डाला है। हाँ, तो बस यही सब डलता है और क्या डलता है। सेक्सी लग रहा पड़ा हुआ। ये हो गया हो गया हो गया। ये देख, पर इन्हें पलटना पड़ेगा। अगर नहीं पलटूंगा ना, ये देख अंदर ना गिर जाए। भाई एक्चुअली में वर्क कर गया। ये हमारे तंदूरी पाइनएप्पल बोलते हैं ना। यस। तंदूरी पाइनएप्पल रेडी है। इसमें मत डाल, वापस मसाले में थोड़ी डालेगा। ओके, सो हमारे तंदूरी पाइनएप्पल रेडी है। लेट्स टेस्ट देम। मैं एक ही बैठ लूँगी पहले। जूसी जूसी है। मैंने स्वेटशर्ट पे इसका जूस गिरा हुआ है। इतने जूसी बने हैं ना। जूसी तो इतनी लगती नहीं है ज़्यादा। अगर आप उसको पूरा खा लो ना, जूस को हाँ फिर नहीं लगती। हाँ, और अगर थोड़ा शहद और डाल देते ना तो बैलेंस हो जाता। हाँ, मिर्च होगी ज़्यादा थोड़ी सी। बस तो ले। ये मत डाल दो। ये रे हमारे इसके अंदर पटाखे हैं। ये चलाए, ये वाला, ये देख, ये चलाए। अब अभी ये सब गाइस, अब हम पटाखे फोड़ रहे हैं। सी, ये हमारे जीजू हैं। दिस इज व्हाट यू कॉल व्लॉगिंग, ओके? सी गाइस, ठीक है। आज आप मेकअप नहीं करके आए? पड़ जाएगा। दीदी दीदी मेकअप नहीं किया आज आपने? देख लो गाइस कैसी लग रही है आप। हैं? इन्होंने सरफ एक्सेल से सॉरी मुंह धोया। ऐसे हो गया तो ओके, वो है अपना एंड गाइस मैं आपको मेरी शक्ल भी दिखाई देती हूँ। वैसे थोड़ा सा इसको वो रख। फुल जड़ी का चलो एक सिंगल लिरिक नहीं आज तक गाने का। ठीक है, लाल लाल हो गया।
आ जाएंगे तो क्यों है ये नीचे गई है? नहीं आवाज इतनी आई है जो अरे तू वो छोड़ दी बाहर उसने अभी पेंट करवाया जेनुइनली उस बंदे ने अभी पेंट करवाया नया नया और ये देखो दीवार की हालत तभी तो मैं कह रहा था ऊपर रख लेते ऊपर रख लेते तुम आ नहीं मेरी वीडियो अच्छी बनाई है। तूने फिल्टर क्यों नहीं लगाया? फटाफट यहाँ क्यों चला रहे हो? चला चला सही है अब मेरी बारी। नीचे गिरे जाता है यार पता है लाइट के बिना लग ही नहीं रहा कुछ सही नहीं आ रहा बिना लाइट के ये विद लाइट है ये विदाउट लाइट है हाँ तो फिर लाइट तो फिर रहेगा ही भाई मेरी वीडियो ये विद लाइट है तो बन रही है वीडियो ये मेरे को तो मेरे साथ इंस्टा पे लगानी है मुझे। ये होता है सेल्फिश लोग वो हो रहा है कि मैं वीडियो में ना हूँ क्योंकि ऐसे तो वैसे डाल लेगी तो ब्लॉग है ना बहुत हमें बहुत गंदा कर गंदा ब्लॉग में डाल लेगी मेरे को तो। ये लोग इतने बट हमारा लेकिन हमारा दिल साफ है, लेकिन हमारा दिल साफ है, ठीक है? दिल साफ नहीं है गाइस। ग्रो अप कैसे पड़ेगी है 6 फीट की तो हो गई और कितना ग्रो अप हो। मेंटली ग्रो अप इतना गंदा पटाखा है कान बंद करने पड़ते हैं इसको और अबे यार यहाँ तो फिर लग ये कुछ ज्यादा ही काम नहीं कर दिया है चुप्पू कन्नू यार ये तो कुछ ज्यादा ही नहीं कर दिया हमने खराब वो हो जाएगा ठीक रोशनी वाला लाइटर दे दो। मेरे पास नहीं है। हम कहाँ भागेंगे इसके बाद थोड़ी सी शीन तो ले थोड़ी सी तार इसकी है वीडियो बनाओ। ये मेरे मैं फोन बना तो रही हूँ अरे मेरे को मेरी बना दे। अरे भाई ये बंदी पता नहीं क्या चाहती है इसको छील ले ज्यादा हीरोइन मत बन नहीं छीन ले, ठीक है चला जा बस। यार इसका दिमाग खराब है क्या अरे मत छेड़ो, चलो बस आ अरे एक जाओ। सेकंड मैं इसकी तार काटता हूँ पागल सी है यार ये थोड़ी सी सीरियसली यार ये 3 आलू बम रखे हैं लोगों को ऐसा लगेगा टेररिस्ट अटैक हो गया यहाँ पर ये शुभम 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 रुक जाओ अरे इतनी दूर खड़े हो गए मैं उसकी फुल जड़ी खत्म हो गई शुभम ये क्या कर रहे हैं ओके बहुत धुआं हो रहा है बस करो मैं इतनी देर से बोल रही हूँ ना बहुत धुआं हो रहा है बहुत धुआं हो रहा है बस करो You guys should stop now. मैं तो कब से बोल रही हूँ guys we should wrap up so that's a wrap up कहाँ बैठेगी वो खत्म हो चुकी है आग बिल्कुल भी से ये इसको कह रही है बहुत है ये देखो दारू होती है ना साथ में इसको कह रही है ये बहुत बेशक है तू चाहे 4 बजे तक बिठा ले तो वो तो है ही ना द थिंग इज हमारे पास लकड़ियाँ खत्म हो चुकी हैं सो वी हैव टू एंड इट लकड़ियाँ भी तो नहीं है ठंड में कहाँ बैठेंगे ऊपर सो दैट्स इट इतने दम लोग हैं बारिश हो रही है फिर भी नहीं बैठा हाँ मैं जा रही हूँ बारिश हो रही है टाटा टाटा So that's it today's vlog guys. See you in my next vlog. Bye guys.